अब आएगा पानी। ट्रैक्टर पे बैठ जाओ, ट्रैक्टर रुकवा ले, ट्रैक्टर यही 2 नंबर की बात कर रही हूँ। अरे ट्रैक्टर पे डाल ले यार, बंद है यार भाई, प्यारी लग रही है, हेलो भाई क्या हुआ रघु? रामपुर पेज, रामपुर पेज। देखो 50 रुपए एक मोटरसाइकिल के। ना लिख रही तो गाड़ी बंद होगी, लगा सर मैं पानी भर लगा सर, और हो गई बंद, गाड़ी बंद होनी है। कल्लू डल्लप तो तू कहे तो यहाँ को उतार के पैर आके जाके यहाँ टिका दो। अरे बैल को ये कल्टे क्या चाहिए, पैर ना पैर के बोल आ जाएगा। गाड़ी वाले मोटरसाइकिल बंद करके चला रहे हैं, क्या ट्रैक्टर चलाने उनकी भी मजबूरी होगी ना यार। देखेगा 2 जने हैं इधर बीच में बंद हो गई। तो बंद वगैरह सब बंद हो जाए। एक लाइट तो रामपुर मुरादाबाद हाईवे मंसूरपुर के पास। इतना पानी है कि मेरी मोटरसाइकिल रामपुर में। तो एक ट्रक और आ रहा है सामने से, एक बस उधर डूबी पड़ी है। ये देखो ट्रक। कोसी के पुल से बस 500 मीटर आगे की लोकेशन है ये। तो यही मोटरसाइकिल वाला तो बहुत तेज आ रहा मोटरसाइकिल अरे जनरेटपुर होकर घुमा ला के खराब कर देने लग गए। ये तब हुआ खड्डी में पानी थोड़े 4 फुट पानी भर जाओ। अरे क्यों खराब कर लिया गाड़ी, खराब हो गई है। हाँ नहीं होगी, और भी पानी भर गया। पानी कम हो रहा दिखा यार, हल्का हल्का यहीं तक तो था अभी भी लोगों में रह गया। अरे
वाले हाथ में मारेंगे। मोटरसाइकिल वाला देखिए गिरा दिए तो वो तो बहुत ही तेज ला रहा है, वो तो बहुत ही तेज ला रहा है। फिर आएगा गोल्ड की गाड़ी है, तो बंद हो जाना है। मेरा चालू मेरा पानी पड़ गया ना, ये हाल है मुझे तो कम हो रहा होगा। ऐसा कटेगा पानी, अब जो कटेगा ऐसा कटेगा गाड़ी। हाँ अंदर तुम्हारा क्या होगा अंदर गाड़ी में रघु बहुत ज़्यादा बाढ़ आई हुई है दोस्तों। रघु गला फंस गए यार आके यहाँ। ठीक है ना, चल घर खाना वाना खा के फिर निकलना। तुम निकलना है, ये जाएगा ट्रैकर है। देख जना कितनी तेज पानी आता है। अब ये जगह है, देख रहा हूँ मैं लाइव भाई, बहुत तगड़ा हाथ चल रहा है। चल लाइव आ रहा है तेरा। ये देख आ गया एक और, कम हो गया पानी वैसे। बस उनके टायर होते हैं, बस ये ट्रक के टायर ऊंचे होते हैं। लोड है, लोड अगले वो पिछले से अगला तो उठा है। ये तो गिरा ट्रैक्टर तो दम बोल रहे हो। अरे आओ वो
अब उसे परेशानी होगी। ये बीच में ले आया, उधर से ले आया वो। देखिए तो सब 800 पानी आ जाता बहुत बुरे हालत है। जस्टिन ने ऐसे ब्लॉक है, टेक्निक ब्लॉक है। हाँ, ये कुछ नहीं, फर्जी काट दो। रामपुर मंसूरपुर के पास फ्लाई ओवर से उतरते ट्रेन नंबर इसके पीछे पीछे उसे सोते सोते बना दिए बेचारे को। अचानक दिखा रहा है लेकिन